अस्सलामुअलैकुम, दिस इज मिर्ज़ा। यू गाइस आर वाचिंग दैट बी द व्लॉगर। गाइस रात को बहुत ही ज़्यादा बारिश हुई है, अभी हर जगह पानी पानी है। तो गाइस अभी धूप भी बहुत ज़्यादा निकल चुकी है। ये देखिए अभी हम जाएंगे हमारे घर। गाइस यहाँ पर भी पानी है, तो हम किसी तरह इस पानी से गुजर कर घर जाकर आपको मिलते हैं। ओके, तो गाइस हम पहुंच चुके हैं हमारे घर और अभी हमने ब्रेकफास्ट करना है, नहाना है, स्कूल की तैयारी करनी है, तो फिर आपसे मिलते हैं। तो गाइस हमने नहा धोकर तैयारी कर ली है, अभी हम जा रहे हैं स्कूल और बादल बहुत ज़्यादा है। हमें तो लग रहा है कि आज स्कूल जाते वक्त बारिश रास्ते में ही हो जाएगी। तो अभी हम चलते हैं, आपको आकर मिलते हैं। तो गाइस मैं स्कूल से घर पहुंच आया हूं और अभी धूप ज़्यादा निकली है, लेकिन आप मानेंगे नहीं, आज स्कूल इंतहा की बारिश थी। गाइस आज फ्राइडे था तो हमें छुट्टी भी जल्दी होगी और आज हमने जुमा पढ़ने भी जाना है। हम आपको भी वहाँ सैर कराएंगे, मस्जिद में जाएंगे। गाइस जामिया मस्जिद है शहर में, उसमें हम जुम्मा अदा करेंगे और फिर घर वापस आएंगे। हम आपको आज सैर कराएंगे, बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा आज के व्लॉग में। तो अभी हम जुमा पढ़ने जा रहे हैं, अभी हम रास्ते में जा रहे हैं जुमा पढ़ने। तो गाइस अभी हम पहुंचकर आपसे मिलते हैं। तो गाइस हम हमारे गांव की जामे मस्जिद में पहुंच चुके हैं और अभी हम जुमा पढ़ के आपसे मिलते हैं। तो गाइस अभी हम जुमा पढ़ कर आ रहे हैं, तो अभी हम वापस जा ही रहे हैं। यहाँ से कुछ सामान लेते हैं और फिर फल चेक करें, आप गंदम चेक करें, बहुत ही माशाल्लाह प्यारी गंदम है। तो यहाँ से हम आगे बढ़ते हैं। गाइस हमारा रोड जैम हो चुका है। अब आपने सुना तो है, यहाँ से ना लांगा जाता है ना टापा जाता है। देखते हैं कैसे यहाँ से गुजरते हैं, ज़्यादा पानी पड़ा है यहाँ। गाइस आपने बहुत लोगों को स्विमिंग करते हुए देखा होगा, मैं आपको एक और बंदा दिखाता हूँ। गाइस हम पीछे से बड़ी मुश्किल से निकल कर आए हैं, जैसे तैसे निकले हैं। अब हम आपको स्विमर दिखाते हैं। गाइस ये चेक करें, क्या कर रहे हो, क्या कर रहे हो? मछलियाँ नाप रहे हो? अच्छा, नपो नपो मछलियाँ नपो। तो गाइस ये चेक करें, गाइस ये चेक करें, बादल के अंदर सूरज चला गया है और आज बारिश बहुत आई थी, मगर अभी ज़्यादा बादल भी नहीं बचे आसमान में। ये चेक करें, अभी थोड़े से बादल हैं, वो सूरज। गाइस अभी मैं घर आ चुका हूँ, अभी हम जा रहे हैं अड्डे पर, अड्डे की आपको हम सैर कराएंगे। तो गाइस अभी हम चलते हैं अड्डे पर। सो गाइस अभी हम घर से निकल चुके हैं, हम जा रहे हैं रास्ते में, हमने जाना था अड्डे पर। तो मैंने कहा यहाँ व्यू भी अच्छा आ रहा है, तो वीडियो बना लेते हैं, प्यारी वीडियो बनेगी। अभी हम अड्डे पर जा रहे हैं, यहाँ नज़ारा भी आज अच्छा, मौसम भी अच्छा था, तो हम चले जाते हैं अड्डे पर। और ये हमारे अड्डे की एंट्री है। अभी हम जाते हैं लजपाल होटल पर, थोड़ा सा काम है। तो अभी हम पहुंच चुके हैं लजपाल होटल पर, यहाँ से सामान लेकर सीधा घर चलते हैं। और अभी हम ये अंकल से हमने सामान ले लिया, अभी हम घर जा रहे हैं। गाइस अभी हम घर आ चुके हैं और अभी हमने जाना है शहर में, कुछ काम है, तो अभी हम शहर में चलते हैं। तो गाइस अभी हम जा रहे हैं शहर में, थोड़ा सा काम था। तो गाइस अभी यहाँ रास्तों में बहुत ज़्यादा पानी है, तो हम वहाँ जाकर आपसे मिलते हैं। तो गाइस अभी हम वहाँ पहुँच चुके हैं और थोड़ा सा काम है, वो कर हम आपसे मिलते हैं। गाइस हमें जो काम था वो हमने कर लिया ख़त्म, अभी हम आगे चलते हैं। उन्होंने क्या कि कुछ देर तक आकर ये उठा लेना, तो अभी हम घर चलते हैं। गाइस हम वापस आ रहे हैं घर और अभी आपसे सीधा घर जाकर मिलते हैं। ओके, तो गाइस हम वापस पहुंच गए हैं हमारे घर, अभी हम 20 मिनट इंतज़ार करते हैं और फिर हम जाएंगे फिर से। गाइस हमें सोचा 20 मिनट इंतज़ार ही करना, तब तक के लिए एक छोटा सा काम है, वो करके आ जाते हैं। आज 11वीं शरीफ है, तो हमने चावल लेने थे, वही मैं लेने जा रहा हूँ दुकान से। तो गाइज़ आपको तो पता ही होगा कि 11वीं शरीफ पर कुछ मीठा बनाते हैं, इसलिए हम जा रहे हैं दुकान पर मीठे चावल बनाने हैं। तो चावल लेते हैं कुछ
और फिर वापस घर चलते हैं। तो गाइस हमने ले लिए चावल, तो हमने चावल तो ले लिया, अब हम सीधा जाते हैं घर। गाइस अभी हम पहुंच आए घर और अभी ये चावल देकर हम जाते हैं शहर में, जो काम था उसको निपटाते हैं। गाइस अभी हम जा रहे हैं शहर में, तो गाइस अभी हम वहीं जा रहे हैं और सीधा वहीं पहुंचते हैं। गाइस ये मेरे अंकल हैं, इनका नाम गजनफर अब्बास है। तो गाइस अभी हम मेन पॉइंट पर पहुंचते हैं सीधा। तो गाइस हमने अपना काम ख़त्म कर लिया है और इसी के साथ अपने व्लॉग को करते हैं एंड। अगर हमारा व्लॉग अच्छा लगा तो व्लॉग को लाइक शेयर कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तब तक के लिए फिर मिलते हैं किसी अगली वीडियो में।